स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो आज के क्लास में हम स्टार्ट करेंगे मायोकार्डियल इंफार्क्शन के बारे में, ठीक है। कल हमने इस्केमिक हार्ट डिजीज में एंजाइना के ऊपर बात की थी। आज इम्पोर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे मायोकार्डियल इंफार्क्शन। मायोकार्डियल इंफार्क्शन, बस बात है नहीं प्लीज। इसमें लेके मायोकार्डियल इंफार्क्शन के अंदर कल हमने डिस्कस किया था, इसमें ब्लड की जो सप्लाई है वो बहुत कम हो जाती है। इसमें लेके मैक्सिमम ब्लॉकेज ऑफ द कोरोनरी आर्टरी, कोरोनरी आर्टरी leading to ischemia, which result myocardial cell necrosis and increased cardiac markers, ठीक है, increased cardiac markers, ठीक है जी। ये इसका मेन डेफिनेशन है। कहते हैं कि अगर ब्लड सप्लाई हार्ट को इतना कम हो जाए कि वहां पे लोकल सेल की क्या हो जाए, डेथ हो जाए। नेक्रोसिस का मतलब डेथ है। और अगर मायोकार्डियल सेल की डेथ हो जाए तो वहां से क्या निकलेंगे, कार्डियक मार्कर। और कार्डियक मार्कर जाकर सीरम के अंदर क्या हो जाएंगे, रेज हो जाएंगे। कल के लेक्चर में हमने दो बातें की थी। अगर ब्लड सप्लाई हार्ट को कम हो जाए लेकिन इससे सेल की डेथ ना हो जाए, वो एंजाइना है। लेकिन अगर इतना कम ब्लड जाए कि जिससे सेल सर्वाइव ना करे और उसकी क्या हो जाए, डेथ, और उसकी वजह से रेज हो जाए कार्डियक मार्कर, तो उसको मायोकार्डियल इंफार्क्शन कहते हैं। इस वजह से लोग लेमन वर्ड में हार्ट अटैक भी कहते हैं, ठीक है जी। अब यहाँ पे देखें तो प्लीज रिमेंबर वन थिंग इन द एग्जाम, इन द वाइवा, the real difference between angina and myocardial infarction is raised cardiac marker। एंजाइना के अंदर ये नॉर्मल होंगे लेकिन एमआई के अंदर ये क्या होते हैं, रेज होते हैं। अब लेके रिस्क फैक्टर, व्हाट आर दी रिस्क फैक्टर फॉर मायोकार्डियल इंफार्क्शन। कल मैंने आप लोगों को वैसे दो तीन बातों में बताया था कि इसकी जो रिस्क फैक्टर है वो दो तरह के हैं, मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर और नॉन मॉडिफाइबल। यहाँ पे लेके इट हैज टू टाइप्स, रिस्क फैक्टर इज आर ऑफ टू टाइप्स। एक को हम कहते हैं नॉन मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर, ठीक है। और एक को हम कहते हैं मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर, ठीक है, मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर। नॉन मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर वो होते हैं, ये वो बातें हैं कि अगर इसको हम चाहे भी तो हम चेंज नहीं कर सकते, इसको हम नॉन मॉडिफाई कहते हैं। मॉडिफाई मीन चेंज, if we want, in spite of that we cannot change दो रिस्क फैक्टर को क्या कहते हैं, नॉन मॉडिफाइबल। तो इसके अंदर सबसे इंपोर्टेंट लेके पॉजिटिव फैमिली हिस्ट्री, इसमें क्या आता है, पॉजिटिव फैमिली हिस्ट्री। देखिए yesterday we talked that एमआई की जो केसेस है ये फैमिली के अंदर रन करती है, इसका जेनेटिक के साथ एसोसिएशन है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि इसका वालिद साहब भी हार्ट अटैक से मर चुका था, इसके बेटे को भी हार्ट अटैक हुआ है। तो मतलब ये जो मसले हैं ये जनरेशन टू जनरेशन क्या करते हैं, स्प्रेड करते हैं। तो अगर एक चीज जीन में है, माँ बाप से आई है, तो उसको हम चेंज कर सकते हैं, नहीं कर सकते। तो ये कौन सा रिस्क फैक्टर है, नॉन मॉडिफाइबल। और इस बात से हमें क्लिनिकल ये भी पता होना चाहिए कि जब हम एमआई की पेशेंट को डील करते हैं तो वी शुड आस्क अ डिटेल हिस्ट्री अबाउट देयर फैमिली। हम फैमिली का जरूर पूछते हैं कि इस तरह का मसला आपके खानदान में किसी और को है कि नहीं, क्लियर है, ये भी पूछते हैं। नेक्स्ट देखें ओल्डर एज, एमआई के चांसेस ओल्डर एज के अंदर एज कंपेयर टू यंगर एज ज्यादा होती है। ओल्डर एज को हम एडवांस एज भी कहते हैं, ठीक है। जितना एज बढ़ता जाएगा एमआई के चांसेस भी बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखें मेल जेंडर, मेल इज मोस्ट कॉमनली प्रोन एज कंपेयर टू फीमेल, मतलब एमआई के चांसेस मेल में ज्यादा होते हैं। इसका वजह मैंने कल भी बताया था, प्लीज रिमेंबर कि जो मेल है उसके अंदर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन क्या करता है कि एचडीएल को कम करता है, एलडीएल को बढ़ाता है। एलडीएल यहाँ पे अगर हम लेके, दिस इज लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन और एचडीएल इज हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन। एलडीएल के बारे में याद रखिए, बैड कोलेस्ट्रॉल, इसको हम क्या कहते हैं,
बैड कोलेस्ट्रॉल, लेकिन जो HDL है दैट इज कॉल्ड ऑफ गुड कोलेस्ट्रॉल, ये गुड कोलेस्ट्रॉल है। तो कहने का मतलब ये है कि टेस्टोस्टेरोन हैज अ स्टिमुलेटरी इफेक्ट ऑन LDL एंड इनहिबिटरी इफेक्ट ऑन दी HDL। तो अगर बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ेंगे और गुड कोलेस्ट्रॉल कम होंगे तो थ्रोम्बोसिस के चांसेस क्या होंगे, ज्यादा होंगे। तो इट विल लीड टू MI। लेकिन दूसरी साइड से अगर हम एस्ट्रोजन की बात करें तो इट एक्टिवेट HDL बट इट इनहिबिट LDL। तो मतलब अगर थ्रोम्बस बनी भी है तो वो खत्म हो जाएगा, क्योंकि एस्ट्रोजन एक्टिवेट दी HDL। क्लियर है? तो दिस इज डिफरेंस बिटवीन के व्हाई MI मोस्ट कॉमनली सीन इन मेल एज कंपेयर टू फीमेल। अब हम जेंडर को भी चेंज नहीं कर सकते, तो दिस इज वन ऑफ द नॉन मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर। ये 3 याद रखें। अब इसके वाले के मॉडिफाइबल, और एग्जाम में यही आते हैं। मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर के अंदर सबसे पहले के क्रोनिक स्मोकिंग। क्या होता है? क्रोनिक स्मोकिंग मतलब जो लोग ज्यादा टाइम से स्मोक करते हैं और नंबर ऑफ सिगरेट पर डे वो ज्यादा पीते हैं सालों साल से, उन लोगों में कोरोनरी आर्टरी डिजीज के चांसेस होती है, थ्रोम्बोसिस होती है और उसमें MI हो सकता है। क्लियर है? साथ में नेक्स्ट देखें क्रोनिक हाइपरटेंशन। किस वजह से? क्रोनिक हाइपरटेंशन। HTN स्टैंड फॉर हाइपरटेंशन। तो जिन लोगों में ब्लड प्रेशर हाई के मसले होते हैं उनको भी हार्ट अटैक के चांसेस ज्यादा होते हैं। लेकिन यहाँ पे एक MCQ याद रखें, मोस्ट कॉमन काज, ये मोस्ट कॉमन काज है। मतलब पाकिस्तान के अंदर 85% लोगों में हार्ट अटैक के चांसेस उन लोगों को होती है जिसको पहले से क्या हो, हाइपरटेंशन हो। तो हार्ट अटैक के अंदर हमें पेशेंट की ब्लड प्रेशर मेजर करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे पेशेंट आते हैं MI में और उसका रिलेटिवली ब्लड प्रेशर क्या रहता है, हाई रहता है। ठीक है? फिर नेक्स्ट है अनकंट्रोल्ड डायबिटीज। अनकंट्रोल्ड डायबिटीज मतलब अगर एक पेशेंट है वो डायबिटिक है, बहुत सारे लोग कहते हैं कि यार मैं तो 30 साल से डायबिटिक हूँ, 40 साल से डायबिटिक हूँ, मुझे तो कुछ नहीं हुआ है। मतलब वो डायबिटीज जिसमें पेशेंट एहतियात ना करे, टाइमली ट्रीटमेंट ना ले और वो अपनी लाइफस्टाइल को भी मॉडिफाई ना करे, तो उसकी डायबिटीज क्या बन जाती है, अनकंट्रोल्ड। तो अनकंट्रोल्ड डायबिटीज की वजह से अगर क्या हो जाए, MI, दैट हैज वर्स प्रोग्नोसिस। इसकी प्रोग्नोसिस क्या है, वर्स है। ये दोनों क्वेश्चन आ चुके हैं, इसलिए याद रखें द मोस्ट कॉमन काज ऑफ MI दैट इज क्रोनिक हाइपरटेंशन, but the cause of MI which has worse prognosis that is called uncontrolled diabetes mellitus। और आखिर में लेके हाइपरलिपिडीमिया, मतलब उन लोगों में भी MI के चांसेस ज्यादा होते हैं जिसकी लिपिड लेवल क्या होती है, ज्यादा। तो excess lipid can make clot inside coronary artery and that will lead to coronary artery thrombosis। जिसकी वजह से ब्लड सप्लाई टू द हार्ट क्या हो सकती है, कम हो सकती है। और जिन लोगों को हाइपरलिपिडीमिया होती है तो दीज पीपल आर ऑलरेडी ओबीज। ये क्या होते हैं, ओबीज होते हैं। ओबीज लोग वो होते हैं जिसकी BMI मोर देन 30 होती है। किससे ज्यादा, मोर देन 30। मतलब कम्युनिटी मेडिसिन या इस तरह के स्टेप 1 एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं कि BMI इज इक्वल टू ऑप्शन ए वेट इन ग्राम डिवाइड बाई हाइट इन सेंटीमीटर स्क्वायर, ऑप्शन बी वेट इन ग्राम डिवाइड बाई हाइट इन मीटर स्क्वायर। तो इस तरह ABCD ऑप्शन देते हैं। तो जब हम BMI मालूम करते हैं, पहले तो BMI स्टैंड फॉर बॉडी मास इंडेक्स। वेरी गुड, BMI जरूर आप लोगों को आना चाहिए। जितने भी क्लिनिक के अंदर पेशेंट आते हैं तो सबसे पहले उसका हम क्या मेजर करते हैं, BMI। अब BMI क्या है कि आप लोगों ने फिंगर टिप्स पे याद रखना है। BMI में हम सबसे पहले वेट लेते हैं, लेकिन किस यूनिट में लेते हैं, kg। वेट इन ग्राम नहीं है, वेट इन kg है सबसे इम्पोर्टेंट। और फिर उस बंदे की हाइट लेते हैं, हाइट इन मीटर, किस में लेते हैं, मीटर, और उसका स्क्वायर लेते हैं, सेंटीमीटर भी नहीं। तो वेट इन kg को अगर हम डिवाइड करें हाइट इन मीटर स्क्वायर पे, तो दैट शुड बी द BMI ऑफ दैट पर्सन। ठीक है? मतलब अब आप लोगों को पता होगा कि यार मेरा वेट कितना है, किसी का 70 होगा, किसी का 65 होगा, और फिर अपना हाइट मेजर करें किसमें, मीटर में। मैं कहता हूँ अगर किसी का हाइट आ जाए फॉर एग्जाम्पल 1.2 मीटर आ जाए, तो उसको जो वेट है इसका 70 उस पर डिवाइड डायरेक्ट ना करें, पहले 1.2 को 2 टाइम मल्टीप्लाई करें, क्योंकि यहाँ पे मीटर क्या है, स्क्वायर है। ये लोग गलत करते हैं। जो हाइट आपकी मीटर में आ जाए उसको हम 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, उसका जो भी आंसर आ जाए तो वो वेट पे क्या करना है, डिवाइड करना है, फिर जो नंबर आएगी दैट शुड बी द BMI। अगर किसी की BMI आज घर जाकर ये BMI चेक करें, अगर किसी की BMI 17 से लेके 25 के दरमियान आ जाए, इधर से 17 से लेके 25, दैट इज नॉर्मल वेट। इस बंदे की जो हाइट है अकॉर्डिंग टू द वेट वो क्या है, वो
ठीक है। लेकिन अगर 25 से ये 30 के दरमियान आ जाए तो उसको ओवरवेट कहते हैं। क्या कहते हैं? ओवरवेट। और अगर 30 को वो क्रॉस कर जाए तो उसको हम क्या कहते हैं? ओबीज कहते हैं। और जो लोग ओबीज होते हैं, इट मीन की बीएमआई शोज कि उस बंदे की जो वेट और हाइट है वो आपस में मैच नहीं करते, क्योंकि उस बंदे के अंदर किस चीज की कंटेंट बढ़ गए हैं? लिपिड, दैट इज हाइपरलिपिडीमिया। क्लियर है? तो हाइपरलिपिडीमिया को मालूम करने के लिए एक तो हम एलपीटी कहते हैं, दैट इज कॉल्ड लिपिड प्रोफाइल टेस्ट। कौन सा? लिपिड प्रोफाइल। इसके अंदर हम चार चीजें देखते हैं। वन इज एलडीएल, अनदर इज एचडीएल, कोलेस्ट्रॉल एंड टीजी, ट्राइग्लिसराइड। ये टेस्ट हम करते हैं, इसको हम कहते हैं लिपिड प्रोफाइल टेस्ट। अगर वो ना करें तो हम डायरेक्टली उस पेशेंट की क्या चेक करते हैं? बीएमआई। व्हाट इज द इंटरप्रिटेशन ऑफ बीएमआई? 17 से लेकर 25 तक इज नॉर्मल, 25 to 30 is overweight और more than 30 is obese। ठीक है, ये पॉइंट याद रखें। अब these are the different points। और आखिर में लेके टाइप ए पर्सनालिटी। ठीक है, पर्सनालिटी टाइप ए। ठीक है, मतलब पर्सनालिटी टाइप ए के जो लोग होते हैं ये वो लोग होते हैं विच हैज वेरी मतलब इन लोग की मूवमेंट बिल्कुल नहीं होती, ये बस खाते हैं और सोते हैं। ठीक है, दोज पीपल हु डू नॉट एक्सरसाइज, मतलब जस्ट स्टे इन द बेड फॉर ऑल टाइम, इसको हम कहते हैं टाइप ए पर्सनालिटी। क्लियर है? तो टाइप ए पर्सनालिटी के लोगों में एक्सरसाइज या जो मोबिलिटी है वो क्या होती है? बहुत कम। तो अगर ये लोग मतलब मूव नहीं करेंगे, ये लोग एक्सरसाइज नहीं करेंगे, तो इन लोगों में भी फैट कंटेंट बढ़ने के चांसेस ज्यादा होंगे। तो एक्चुअली ये जो बातें हैं, ये बातें ये हम मॉडिफाई कर सकते हैं। अगर स्मोकर है कोई बंदा, वो कम कर सकता है, हाइपरटेंशन की मेडिसिन मौजूद है, साल्ट इंटेक कम कर सकता है, रेगुलर एक्सरसाइज कर सकता है, डायबिटीज के ड्रग मौजूद है, स्पीड इंटेक कम करना चाहिए, स्ट्रेस एंजाइटी कम करना चाहिए। तो अगर इन चीज़ों को हम अपनी हाथों से मॉडिफाई करें तो फिर एमआई के चांसेस क्या होंगे? कम होंगे। अदरवाइज अगर ना करें तो फिर ये चार जो चीज़ें हैं, स्मोकिंग, हाइपरटेंशन, अनकंट्रोल्ड डायबिटीज एंड हाइपरलिपिडीमिया, then these are the four pillars which increase the risk of myocardial infarction। ठीक है, अब लेके क्लिनिकल फीचर। क्या अगर किसी को एमआई हो जाए किसी भी वजह से, चाहे वो मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर की वजह से हो या नॉन मॉडिफाइबल, तो फिर इसके अंदर क्या होगा? नंबर वन, देखिए यहाँ से मैं प्रैक्टिकल एक और बात भी निकालना चाहता हूँ आप लोगों को। अगर एक बंदा है वो जेंडर के लिहाज से मेल है, फिर उसका एज भी 50+ है और वो ऑन द टॉप ऑफ दैट डायबिटिक भी है, तो फिर उसको डबल ट्रिपल एहतियात करना चाहिए, क्योंकि एक तो उसका एज भी ओल्डर है, फिर है भी मेल। ठीक है, तो ये भी वो फैक्टर है जो एमआई करा सकती है कि नहीं, और साथ में उसको क्या है? डायबिटीज भी है। तो उसको हम ज्यादा डराएंगे कि आप अपना एहतियात डबल करें, वरना आपको चांसेस अदर लोगों से क्या है? बहुत ज्यादा है। अगर एक फीमेल है उसकी मीनोपाज हो चुकी है, मीनोपाज का मतलब इसकी जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है वो परमानेंटली क्या हुआ है? स्टॉप। इट मीन कि वो 51 ईयर क्रॉस कर चुकी है, ओल्डर फीमेल है। तो फिर जब ओल्डर हो जाए तो उसमें एस्ट्रोजन की लेवल क्या हो जाती है? कम। तो फिर फीमेल और मेल इक्वली प्रोन होते हैं फॉर एमआई। क्लियर है? लेकिन जब तक फीमेल की साइकिल चलती है अप टू एज ऑफ 50, उसमें एज कम्पेयर टू मेल एमआई के चांसेस कम होते हैं। ठीक है, ये पॉइंट याद रखना है। अब इसमें लेके सबसे इम्पोर्टेंट, हैवीनेस ऑफ द चेस्ट। ठीक है, हैवीनेस ऑफ चेस्ट। मैंने आप लोग कल भी ये बात बताई थी कि जो एमआई का पेन होता है दैट इज हैवी पेन। पेशेंट विल फील दैट आई फील दैट एलिफेंट राइड ऑन माय चेस्ट। एलिफेंट का मतलब यह है कि इतना भारी पेन होता है कि बंदे को एक बोझ महसूस होगी। ये शार्प पेन हो नहीं होता, इसको हैवी पेन कहते हैं। ठीक है, और यहाँ पे लेके रेडिएट टू दी लेफ्ट शोल्डर, कहाँ पे जाएगा? रेडिएट टू लेफ्ट शोल्डर। ठीक है, जा, लेफ्ट जा एंड लेफ्ट आर्म, किस पे जाएगी? लेफ्ट आर्म। चाहे एंजाइना का पेन आ जाए या एमआई का, ये छाती से स्टार्ट होता है और ऐसा फील होता है कि अब ये बाएं जबड़े, बाएं कंधे और बाएं बाजू की तरफ जा रहे हैं। ठीक है, तो इसका मतलब ये रेडिएटिंग पेन होता है। कौन सा? रेडिएटिंग पेन। इसके साथ पेशेंट एक स्ट्रेस में होता है तो उसके माथे पे पसीना हमें नजर आता है, इट इज कॉल्ड डाइफोरेसिस। डाइफोरेसिस मीन स्वेटिंग। तो क्या कहते हैं? एक्सेसिव स्वेटिंग इज नोन एज डाइफोरेसिस। इसके साथ साथ द पेशेंट मे डेवलप डिस्निया। क्या होता है? डिस्निया। और पेशेंट को चेस्ट टाइटनेस महसूस होती है। क्या महसूस होती है? चेस्ट टाइटनेस। और कल के लेक्चर में याद रखें, मैंने आप लोगों को बताया था कि पेशेंट को वोमिट भी हो सकती है, मतलब स्ट्रेस एंजाइटी की वजह से इंसान पे एक बोझ है तो उसको नोजिया एंड वोमिटिंग हो सकती है। लेकिन इसके साथ पेशेंट में हैव अ फीलिंग ऑफ इम्पेंडिंग डूम।
और ये टर्म भी कल मैंने बताया था। अगर पेशेंट की MI अटैक बहुत सीवियर है, द पेशेंट विल फील दैट आई एम गोइंग टू डाई। मतलब ये कभी कभार इंसान को डिजीज में ऐसा लगता है कि नाउ मैं अभी मर चुकने वाला हूँ। वो फीलिंग जिस पे पेशेंट अपने आप को डिसाइड करे दैट नाउ आई एम गोइंग टू डाई, उस तरह की फीलिंग को हम इम्पेंडिंग डूम कहते हैं। ठीक है जी। एक्चुअली ये सारी चीजें हम देखते नहीं है, हम अगर फोकस करते हैं पेन की पैटर्न पे कि पेन क्या है, हैवीनेस ऑफ द पेन ऑन द चेस्ट which should be radiating towards the left jaw, left shoulder and left arm। बस ये चीज जब भी आ जाए तो ये स्वेटिंग वगैरह तो हमें देखने से पता चलेगा, हम डायरेक्ट से इन्वेस्टिगेशन करेंगे। ठीक है, लेकिन उससे पहले थ्योरेटिकली देखिए, थ्योरेटिकली हम क्या करते हैं, इसकी टाइप को देखते हैं। जो MI है इसकी कई टाइप्स है। देखें इसकी मेन जो हम डिसाइड करते हैं 2 टाइप। कितने? 2 टाइप। एक को हम कहते हैं एस्टीमी, इसको क्या कहते हैं? एस्टीमी। और एक को हम कहते हैं नॉन एस्टीमी। ठीक है, नॉन एस्टीमी, ये नाम सुना है क्या? नहीं, एस्टीमी एंड नॉन एस्टीमी। एक को हम कहते हैं ST एलिवेशन MI और एक को कहते हैं नॉन ST एलिवेशन MI। कुछ MI के पेशेंट आते हैं जिसकी हम ECG करते हैं, उसमें ST सेगमेंट की एलिवेशन होती है और कुछ लोगों में ST सेगमेंट की एलिवेशन नहीं होती। तो जिन MI पेशेंट में ST सेगमेंट एलिवेट होता है वो एस्टीमी का पेशेंट है, जिसमें नहीं होता तो वो नॉन एस्टीमी का पेशेंट है। इसमें तो लेके हेयर होल थिकनेस ऑफ मायोकार्डियम इन्वॉल्व। देखिए एस्टीमी के अंदर मायोकार्डियम लेयर की होल थिकनेस इन्वॉल्व होती है। ठीक है, तो ऐसा MI इसमें सेल डेथ होल थिकनेस में हो जाए तो वो एस्टीमी है। लेकिन यहाँ पे पार्शियल थिकनेस इन्वॉल्व होती है, मतलब मायोकार्डियम का एक पार्ट इन्वॉल्व होता है। इसका मतलब यह है कि ये मोर सीवियर है और ये लेस सीवियर है। यहाँ पे लेके हेयर पार्शियल थिकनेस ऑफ मायोकार्डियम इन्वॉल्व, समझ गए कि नहीं? इसमें पार्शियल थिकनेस इन्वॉल्व होती है। इसमें हम ऐसा MI जिसमें मायोकार्डियम की पूरी थिकनेस इन्वॉल्व हो जाए, इसको ट्रांसम्यूरल इंफार्क्शन कहते हैं। इसमें लेके इंफार्क्शन का मतलब सेल डेथ है। इंफार्क्शन इज ट्रांसम्यूरल। प्लीज एवरीबॉडी रिमेंबर दिस वर्ड इन मेडिकल फील्ड। ट्रांसम्यूरल का मतलब ऐसी इंफार्क्शन जो पूरी थिकनेस में हो, तो क्या कहते हैं? ट्रांसम्यूरल। और यहाँ पे लेके द इंफार्क्शन इज सब एंडोकार्डियल, इसको क्या कहते हैं? सब एंडोकार्डियल। इसका मतलब यह है कि एंडोकार्डियम के जो नीचे वाला पार्ट है किस चीज का? मायोकार्डियम, उसमें सिर्फ इंफार्क्शन होती है, लेकिन पूरी थिकनेस में हाँ जी नहीं होती। तो सब एंडोकार्डियल इंफार्क्शन ये नॉन एस्टीमी में होता है, लेकिन ट्रांसम्यूरल इंफार्क्शन एस्टीमी में होता है। ठीक है, ट्रांसम्यूरल मीन्स होल थिकनेस, सब एंडोकार्डियल मीन्स पार्शियल थिकनेस। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे लेके इसमें ECG shows ST एलिवेशन। अगर हम इन पेशेंट की ECG करें तो उसमें हमें ST सेगमेंट की क्या होगी? एलिवेशन, इसलिए इसका नाम ST एलिवेशन MI है। ठीक है, और यहाँ पे लेके ECG shows ST डिप्रेशन, इसमें क्या होगी? ST, इसमें एलिवेशन नहीं होती, इसलिए नॉन ST एलिवेशन MI है। क्लियर है? इसका मतलब यह है कि ये जरूरी नहीं है कि हर MI के अंदर ST सेगमेंट की क्या हो जाए? एलिवेशन। कुछ में हो सकती है और कुछ में नहीं हो सकती। अब इसमें पूरा थिकनेस इन्वॉल्व है कि नहीं, तो इसमें प्रॉब्लम ज्यादा होगा ना। इसकी जो प्रोग्नोसिस है वो क्या है? वो पुअर है, और इसकी प्रोग्नोसिस गुड है। मतलब गुड प्रोग्नोसिस इसलिए है इसमें मायोकार्डियम का पूरा थिकनेस इन्वॉल्व नहीं होता। ठीक है, ये जनाब इसकी 2 टाइप से, एस्टीमी और नॉन एस्टीमी की। अब यहाँ पे अगर हम देखें फॉर एग्जांपल कि इसकी इन्वेस्टिगेशन लिखे, हम इन्वेस्टिगेशन क्या करेंगे? MI के अंदर इन्वेस्टिगेशन, if the question comes in the exam as I told you yesterday that the best investigation of choice in chest pain, चाहे काज कोई भी हो, within first 6 hours, that is ECG। हम क्या करते हैं? ECG। ये कल बताया था कि नहीं कि अगर चेस्ट पेन के साथ कोई पेशेंट आए, वो हमें पता नहीं है कि मसला क्या है, मैंने कल उसके डिटेल्स बताए थे। चेस्ट पेन की वजह मसल स्पाज्म हो सकती है, चेस्ट पेन की वजह लोअर लोब निमोनिया हो सकती है, चेस्ट पेन की वजह ट्रॉमा हो सकती है, रिब फ्रैक्चर हो सकती है,
क्लेविकल फ्रैक्चर हो सकती है। चेस्ट पेन की जो वजह है वो एक्सेसिव कफ हो सकती है, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो सकती है, और चेस्ट पेन की वजह कार्डियक काज भी हो सकती है, पेरिकार्डाइटिस, मायोकार्डाइटिस एंड मायोकार्डियल इंफार्क्शन, एंजाइना हो सकती है। चाहे काज कोई भी हो, लेकिन चेस्ट पेन के साथ पेशेंट आए तो हमने फर्स्ट 6 आवर के अंदर पहले क्या करनी है, ईसीजी। यहाँ पे लेके दिस इज द बेस्ट इन्वेस्टिगेशन, हाँ जी, विद इन फर्स्ट 6 आवर, ये वर्ड याद रखें, फर्स्ट 6 आवर, ठीक है। इसके अंदर हम ईसीजी करते हैं। अब ईसीजी के अंदर अगर पेशेंट, इसमें हमें क्या मिलेगी चेंजेस, या तो ईसीजी हमें एसटी सेगमेंट की क्या बताएगी, एलिवेशन, लेकिन चांस ये है कि एसटी सेगमेंट क्या भी आ जाए, डिप्रेशन। द टाइप ऑफ एमआई डिपेंड, अगर एसटीमी है तो एलिवेशन नजर आएगी, अगर नॉन एसटीमी है तो डिप्रेशन नजर आएगी। तो एमआई के अंदर जो ईसीजी चेंजेस है वो फिक्स नहीं है, वो वेरिएबल होती है। फिर यहाँ पे लेके ईसीजी की जो लीड है, सिर्फ इसके बारे में याद रखें, 2-3 बातें बताने लगो। जो ईसीजी हम करते हैं तो हम लीड लगाते हैं, एक्चुअली 12 लीड ईसीजी होती है, इसमें हम 8 से 9 को प्रेफर करते हैं। अब देखें उनमें से अगर एग्जाम में आ जाए कि V1 लीड, V2, V3 एंड V4, ये याद रखें, ये उस लीड के ऊपर लिखा होता है। मतलब जो लीड हम पेशेंट को लगाते हैं, कुछ लीड हम चेस्ट पे लगाते हैं, कुछ अपर लिम्ब पे लगाते हैं, कुछ लोअर लिम्ब पे लगाते हैं। तो जो V वाले लीड है V, वो हमेशा किस पे लगाए जाते हैं, चेस्ट पे। अब ये वजह क्या है कि हम डिफरेंट जगहों पे लीड इसलिए लगाते हैं कि डिफरेंट पार्ट ऑफ द हार्ट हम एक्टिविटी को पिक कर सके। अब याद रखें अगर एग्जाम में आ जाए कि अगर V1 से लेके कहाँ तक V4 लीड में से किसी में भी एसटी चेंजेस आ जाए, क्या चीज आ जाए, एसटी चेंजेस, चाहे वो एलिवेशन हो या डिप्रेशन हो। चेंजेस का मतलब एलिवेशन और डिप्रेशन। लेकिन ये कितने लीड है, 4, लेकिन इन 4 में से कोई भी 2 में, कितने में, any 2 of these 4 if there is ST changes, that is called anterior wall MI। इसको क्या कहते हैं, एंटीरियर वॉल एमआई। जो लेफ्ट वेंट्रिकल का फ्रंट है वहां पे जो ब्लड सप्लाई है वो इतनी कम हो गई है कि वहां की लोकल सेल की क्या हुई है, डेथ हुई है। तो बहुत से पेशेंट आते हैं एमआई के साथ, और फिर एग्जामिनर कहता है कि देयर इज एसटी सेगमेंट एलिवेशन इन द V3 एंड V2, व्हिच टाइप ऑफ एमआई यू सस्पेक्ट, आंसर इज एंटीरियर वॉल एमआई। क्लियर है। फिर नेक्स्ट पॉइंट इसमें अनदर वेरी इंपॉर्टेंट, और एमसीक्यूज क्वेश्चन ये है कि अगर इसमें आ जाए कि आर्टरी इन्वॉल्व, इसमें अगर आ जाए इसमें आर्टरी कौन सी होगी, शाबाश, आर्टरी इन्वॉल्व, आंसर इज LADA, लाडा, लेफ्ट इंटीरियर डिसेंडिंग आर्टरी। इसका नाम क्या है, लेफ्ट इंटीरियर डिसेंडिंग आर्टरी। तो इसके अब नीचे लिखे लेफ्ट इंटीरियर डिसेंडिंग आर्टरी, फिर बाद में भूल जाओगे कि अगर इंटीरियर वॉल एमआई है तो द मोस्ट कॉमन आर्टरी व्हिच इज ब्लॉक्ड इन द हार्ट कॉल्ड लेफ्ट इंटीरियर डिसेंडिंग आर्टरी। और अगर किसी ने ये पूछना है कि जो लाडा है ये कहाँ से आती है, इट इज अ ब्रांच ऑफ लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी। ये कहाँ से आती है, लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी। जिस तरह कोरोनरी आर्टरी 2 होती है, लेफ्ट एंड राइट, तो ये किस कोरोनरी आर्टरी की ब्रांच है, लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी की। ये बात समझ रहे हैं क्या नहीं, ओके। फिर आते हैं अगर फॉर एग्जांपल ईसीजी चेंजेस हमें मिल जाए V5 और V6 या AVL, ये 3 याद रखिए। AVL एक लीड का नाम है, तो V5, V6 और AVL ये कितने लीड है, 3। इन तीनों में से अगर एसटी चेंजेस कितने में आ जाए, 2 में, तो इसको हम कहते हैं लेटरल वॉल एमआई। इसको क्या कहते हैं, लेटरल वॉल एमआई। तो इसके अगर इंटरप्रिटेशन पे हम जाए, दैट इज कॉल्ड लेटरल वॉल एमआई, लेटरल वॉल एमआई। और अगर लेटरल वॉल एमआई आ जाए एग्जाम के अंदर, और इसमें हम फॉर एग्जांपल बात करें कि कौन सी आर्टरी है, तो इसके अंदर पोस्टीरियर डिसेंडिंग आर्टरी, कौन सी, पोस्टीरियर डिसेंडिंग आर्टरी। और पोस्टीरियर डिसेंडिंग आर्टरी इज अ ब्रांच ऑफ राइट कोरोनरी आर्टरी। ये किसकी ब्रांच है, राइट कोरोनरी आर्टरी। क्लियर है। फिर यहाँ पे लेके अगर चेंजेस आ जाए लीड नंबर आ जाए किसमें, 2 और 3 में या AVF में, कहाँ पे, AVF में, ये भी कितने लीड थे, शाबाश, 3। इन 3 में से अगर चेंजेस कितने में आ जाए, 2, इसको कहते हैं इंफीरियर वॉल एमआई। इसको क्या कहते हैं, इंफीरियर। ये हार्ट का जो लोअर पार्ट है इंफीरियर, वहां पे आर्टरी ब्लॉक है, तो इसमें लेके दिस इज कॉल्ड इंफीरियर वॉल एमआई। ठीक है, इंफीरियर वॉल एमआई। तो एज फार एज MBBS नॉलेज इज कंसर्न, हमें ये 3 एमआई पता होने चाहिए। ये एंटीरियर वॉल एमआई के लिए कौन से लीड है, लेटरल वॉल एमआई के लिए और इंफीरियर वॉल एमआई। और अगर इंफीरियर वॉल एमआई में किसी ने आर्टरी याद रखनी है, आंसर इज राइट मार्जिनल आर्टरी।
उसका नाम क्या है? राइट मार्जिनल आर्टरी विच इज अ ब्रांच ऑफ राइट कोरोनरी आर्टरी। ये भी कहाँ से आती है? राइट कोरोनरी आर्टरी से आती है। ठीक है जी। FCPS पार्ट 1 में जो बार बार क्वेश्चन आता है वो इंटीरियर वाल एमाई, लेकिन एनएलई स्टेप 1 में जो क्वेश्चन आता है वो एंटीरियर वाल एमाई होता है। ठीक है जी। तो एंटीरियर वाल और इंटीरियर ये दोनों याद रखें। इधर देखें इसमें AVL एल है कि नहीं? एल शो एल लेटरल वाल एमाई। इसमें F है कि नहीं? F फॉर F दैट इज इंटीरियर वाल एमाई। क्लियर है? अब बहुत से पेशेंट आते हैं, देखें उसमें जो ST सेगमेंट चेंजेस है वो किस लीड में आती है? V2 एंड V4 आए, और उस बंदे की चेंजेस इसमें भी। अब देख इस बंदे की जो ST चेंजेस है वो 2 लीड में है कि 4 में? 4 लीड में है। मतलब शर्त यह है कि MI के लिए ST सेगमेंट की जो चेंजेस है वो इनमें से कई भी 2 में आ सकती है। क्लियर है? लेकिन मैं कहता हूँ मैंने एक बंदे की ECG की है और उसकी ST सेगमेंट एलिवेशन कितने लीड में आई है? 4 में। तो इसमें V2 V4 है कि नहीं? इसका मतलब इन चारों में से 2 में है कि नहीं? तो ये कौन सा वाले में है? एंटीरियर। और फिर V5 भी है और AVL, तो इनमें भी 2 है कि नहीं? इसका मतलब क्या भी है? तो इसका जो डायग्नोसिस है दैट इज कॉल्ड एंटीरोलेटरल वाल एमाई। तो क्या कहते हैं? एंटीरोलेटरल। अगर मतलब ये है 2 एक से आ जाए और 2 दूसरे से आ जाए तो हम फिर मिला के डायग्नोस बनाते हैं। इसका मतलब V2 V4 की वजह से इसको एंटीरियर वाल एमाई है कि नहीं, लेकिन V5 AVL की वजह से कौन सा है? लेटरल। तो उसमें एक है कि दोनों है? दोनों है, तो उसका नाम है एंटीरोलेटरल वाल एमाई। तो क्या कहते हैं? एंटीरोलेटरल वाल एमाई को कहते हैं। लीड में बहुत सारा कंसेप्ट और भी है, लेकिन वो क्लिनिकल मेडिसिन में इंटरनल मेडिसिन का पार्ट है। इधर जो लीड है वो दिखाए भी नहीं है इस तरह डायरेक्ट, लेकिन ये बस आप लोग याद रखें फॉर दिस पॉइंट दैट इज मोर देन इनफ। ठीक है? तो ECG शुड बी द बेस्ट इन्वेस्टिगेशन इन एनी चेस्ट पेन इन द फर्स्ट 6 आवर्स। ठीक है? इसके बाद हम क्या करते हैं? ECG चेंजेस को मद्देनजर रखते हुए हम फिर इसके बाद लिखते हैं कार्डियक मार्कर। हम क्या करेंगे? कार्डियक मार्कर टेस्ट, और ये हम सीरम में करते हैं। किस में करते हैं? सीरम। मुझे एक स्टूडेंट ने पूछा है कि हम CBC में देखेंगे, तो नहीं। CBC तो हमें ब्लड टेस्ट बताती है, RBC WBC। तो CBC अगर से ब्लड का टेस्ट है लेकिन वो कराया किसी और पर्पज के लिए, लेकिन हम सीरम मार्कर करेंगे। आपने किसी को लिखना है तो आपने लिखना है एडवाइस सीरम ट्रोपोनिन T, सीरम ट्रोपोनिन I। तो जो लैब वाला बंदा है वो जब भी ब्लड लेगा वो उस सीरम के अंदर ट्रोपोनिन I को ही फोकस करेगा। तो मतलब CBC अगर आपने लिखा उसको तो नहीं पता होगा कि ये क्या चाहता है, तो आपने बताना है कि इसके अंदर मैं इंटरेस्टेड हूँ कि आपने ट्रोपोनिन T देखना है या ट्रोपोनिन I देखना है या CKMB देखना है, जो भी आपने करना है। ठीक है? अब यहाँ पे कार्डियक मार्कर के कुछ इंसिक्यूज लिखूंगा, और एवरीबॉडी रिमेंबर दिस पॉइंट। इससे कम अज कम इससे जनाब 2 या 3 क्वेश्चन आते हैं। ठीक है? कार्डियक मार्कर से मायोकार्डियल इंफार्क्शन के अंदर जो कार्डियक सेल के अंदर ये मार्कर है वो वहां से निकल आते हैं और आहिस्ता आहिस्ता ब्लड में आना शुरू कर देते हैं। ब्लड में इन मार्कर्स का आना इनडायरेक्टली शो डेथ ऑफ द हार्ट सेल। क्लियर है कि नहीं? अब यहाँ पे एग्जाम में अगर आ जाए कि फर्स्ट मार्कर टू बी रेज, ये एमसीक्यूज आते हैं, फर्स्ट मार्कर टू रेज, इसका मतलब ये है कि अगर किसी को MI हो जाए और उसमें हम सीरम के अंदर जल्दी देखना चाहे, इसका लेवल पहले बढ़ सकता है, दैट इज मायोग्लोबिन। तो क्या कहते हैं? मायोग्लोबिन। तो मायोग्लोबिन दैट इज अ प्रोटीन, और कार्डियक मार्कर ऑल आर प्रोटीन इन नेचर। कार्डियक मार्कर ही प्रोटीन होते हैं। मायोमीन मसल, लेकिन मायोकार्डियल मसल के अंदर एक मार्कर पाया जाता है जिसका नाम क्या है? मायोग्लोबिन। तो उन सब मार्कर में से जब सेल की डेथ हो जाए तो ब्लड में सबसे पहले कौन पहुंचेगा? मायोग्लोबिन पहुंचेगा। ठीक है? फिर इसके बाद नेक्स्ट देखें स्पेसिफिक फॉर MI। अब ये स्टार करें स्पेसिफिक फॉर MI मीन मायोकार्डियल इंफार्क्शन। वो मार्कर जिसपे हम MI को डायग्नोज करें स्पेसिफिकली दैट इज ट्रोपोनिन I। वो क्या होता है? ट्रोपोनिन I। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका पूरा नाम तो ट्रोपोनिन I है, लोग इसको ट्रोप I भी कहते हैं। क्लियर है? ट्रोप I। फिर एक होता है सेंसिटिव फॉर MI। क्या होता है? सेंसिटिव फॉर MI। ठीक है? सेंसिटिव फॉर MI दैट इज ट्रोप T। वो क्या होता है? ट्रोप T, जिसको हम ट्रोपोनिन T भी कहते हैं। बात समझ रहे कि नहीं? दैट इज कॉल्ड ट्रोप T या ट्रोपोनिन T। फिर इसके बाद नेक्स्ट जो मेन पॉइंट है, मतलब लास्ट या लेटली टू रेज, मतलब वो मार्कर जो सबसे आखिर में रेज होता है वो LDH है, लैक्टेट डिहाइड्रोजिनेज। इसका नाम क्या है?
lactate dehydrogenase. This is again a cardiac marker, but there is very late in the MI. ये सबसे लास्ट में, क्योंकि कार्डियक सेल से इसकी जो आउटकमिंग है वो बहुत स्लगिश होती है, स्लो होती है, तो सीरम में आने के लिए उसको बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो ये आ चुके होते हैं, लेकिन लास्ट अगर मार्कर रेज हो सकता है तो क्या है, LDH। L स्टैंड फॉर लेट टू कम, ठीक है, वैसे इसका नाम है लैक्टेट डीहाइड्रोजिनेज। लेकिन अगर किसी के ब्लड में क्या मिल जाए, LDH, तो जरूरी नहीं है कि उस बंदे को क्या है, MI, क्योंकि LDH बॉडी के अंदर कहीं और से भी आ सकता है। LDH कम फ्रॉम स्केलेटल मसल, कहाँ से आता है, स्केलेटल। अगर अपर लिम्ब के मसल या लोअर लिम्ब के मसल रप्चर हो जाए तो वहां से भी क्या आएगा, LDH। तो LDH को ब्लड में देखकर ये स्पेसिफिकली हमें MI के बारे में नहीं बताता, लेकिन MI की डायग्नोसिस में हेल्प जरूर कर सकता है। LDL मतलब स्पेसिफिक आर नॉट, नो। लेकिन अगर आपने एक चीज देखनी है जो किसी और में नहीं होती और वो MI के लिए स्पेसिफिक है, तो वो क्या है, ट्रोपोनिन आई है। इसलिए जो डॉक्टर्स होते हैं या वो ट्रोप ई करते हैं या ट्रोप आई करते हैं। अब देखें मैंने इसको कैसे याद किया था, एग्जाम के दिन बंदा कंफ्यूज होता है। इसमें स्पेसिफिक के वर्ड में और सेंसिटिव, एक स्पेसिफिक होते हैं और एक सेंसिटिव। इसमें दो आइज है कि नहीं, हाँ जी, और इसमें भी क्या है, दो आइज, लेकिन इसमें टी नहीं है और इसमें टी। तो ये ट्रोपोनिन क्या है, टी है, क्योंकि दो आई के दरमियान टी है कि नहीं, और ये तो सिर्फ क्या रखता है, आई। तो स्पेसिफिक के वर्ड में प्योर आई है तो ट्रोपोनिन आई है, क्लियर है कि नहीं। और सेंसिटिव के आई के दरमियान क्या है, टी, तो ट्रोपोनिन टी, क्लियर है। तो सेंसिटिव इज ट्रोपोनिन टी बट स्पेसिफिक इज ट्रोपोनिन आई, क्लियर है। इट विल हेल्प। क्वेश्चन है आता उसकी तरफ आता, ठीक है ना, क्लियर है कि नहीं। अब नेक्स्ट देखिए, अनदर वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट दैट हियर इज के कार्डियक मार्कर help in reinfarction, मतलब वो कार्डियक मार्कर जिसकी लेवल कई फोल्ड बढ़ जाती है अगर बंदे को सेकंड टाइम या थर्ड टाइम अटैक हो जाए, मतलब वो कार्डियक मार्कर जो हमें री-इन्फार्क्शन बता सकता है। री-इन्फार्क्शन का मतलब दोबारा हार्ट अटैक, तो वो CKMB है। वो क्या है, CKMB। अगर एक दफ़ा हार्ट अटैक हो जाए फर्स्ट टाइम, ये फिर भी बढ़ता है, लेकिन सेकंड टाइम उस पेशेंट की, देखिए जब पेशेंट आते हैं हॉस्पिटल में, हम कहते हैं उसको पहले से ये मसला हुआ था कि नहीं, वो कहते हैं हाँ, वो अपने साथ इन्वेस्टिगेशन लाते हैं। अब आप उस टाइम CKMB देखें और नेक्स्ट टाइम पे देखें तो प्रीवियस से ये कई फुल क्या होता है, ज़्यादा होता है। तो द कार्डियक मार्कर विच शोज री-इन्फार्क्शन इन द पेशेंट दैट इज कॉल्ड ऑफ CKMB, इसको हम CKMB कहते हैं। एक्चुअली आप लोगों ने ये वन सेंटेंस याद रखने हैं। एग्जाम्पल के ट्रोपोनिन आई, ट्रोपोनिन टी, और एक पॉइंट में ऐड करता चलूँ कि MI जब चेस्ट पेन हो जाए, अटैक आ जाए, तो मतलब आफ्टर, मतलब ये एक्स्ट्रा बता रहा हूँ, आफ्टर 4 आवर, कितने घंटे के बाद, 4 आवर ट्रोपोनिन आई शुरू हो जाता है बढ़ना। मतलब MI अटैक में कितने घंटे के बाद MI आना, MI के कितने घंटे बाद ट्रोपोनिन आई ब्लड में आना शुरू करता है, 4 आवर, और 4 घंटे के बाद ये तो निकल आना शुरू हो जाता है, और इसकी जो लेवल है वो सीरम में किस पे पहुंच जाती है, पीक पे 24 आवर में। कितने घंटे में, 24 आवर। तो 4 घंटे के बाद ये निकलना शुरू हो जाता है, और 24 घंटे तक इसका लेवल किस पे पहुंच जाता है, पीक पे पहुंच जाता है। किसमें, ब्लड के अंदर के नहीं। और फिर ये जो स्टे करेगी किसके अंदर, ब्लड के अंदर, वो 7 डेज के लिए करेगी। कितने दिन के लिए, 7 डेज, 6 to 7 डेज। आज अगर MI हो जाए, चेस्ट पेन हो जाए, और आपने ट्रोपोनिन आई उस दर्द के बाद तीसरे दिन पे भी चेक किया, तो उसका लेवल क्या होगा, रेज होगा। और ये दूसरे जो होते हैं ये घंटों में आते हैं और घंटों में खत्म हो जाते हैं। तो जो मार्कर दिनों तक स्टे करे वो हमें स्पेसिफिसिटी देगा कि नहीं, इसलिए ट्रोपोनिन आई इज द मोस्ट स्पेसिफिक फॉर MI, क्लियर है। तो ट्रोपोनिन की टाइमिंग आ सकती है, इट शुड बी स्टार्ट आफ्टर द चेस्ट पेन इन हाउ मेनी हावर लेटर, 4 आवर। अगर चेस्ट पेन है, किसी को MI है, और आप उसका कार्डियक मार्कर 4 घंटे से पहले चेक करें, तो शायद ट्रोपोनिन जो आई है वो इतना ज़्यादा नहीं बढ़ा हो कि वो सीरम में हमें एक्यूरेट रिजल्ट दे। अगर डॉक्टर इसका करा भी देते टेस्ट और वो थोड़ा बहुत माइल्ड इंक्रीज है, तो दैट इज आल्सो इनफ फॉर द डायग्नोज ऑफ MI, लेकिन हमें 4 घंटे के बाद रिपीट करना चाहिए। और फिर जनाब आखिर में इसकी पीक कब पहुंचती है, 24 आवर, और ब्लड के अंदर फिर ये स्टे कितना करेगी, 7 डेज के लिए करेगी, ठीक है। तो दिस व्हाट ऑल अबाउट द कार्डियक मार्कर। हम इन्वेस्टिगेशन करते हैं कार्डियक मार्कर। अब देखिए कॉम्प्लिकेशन ऑफ MI। MI अगर किसी को हो जाए, हार्ट अटैक हो जाए, तो मतलब इसकी कॉम्प्लिकेशन क्या है, व्हाट आर दी कॉम्प्लिकेशन। तो कॉम्प्लिकेशन में 2-3 सिर्फ चीज़
चीजें आप लोग ऐड करें कि व्हाट आर दी डिफरेंट कॉम्प्लिकेशन, ठीक है। अब व्हाट एम आई, नंबर वन, एम आई के बाद अगर किसी पेशेंट को कॉम्प्लिकेशन हो सकती है, दैट इज एरिथमिया। क्या है? एरिथमिया। एम आई का मतलब यह है कि हार्ट ऑलरेडी डैमेज है, हार्ट के सेल पहले से डेथ हो चुके हैं, उसके बाद जो रिदम है वो इरेगुलर होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। और अगर हार्ट जो रिदम है, कॉन्ट्रैक्टिलिटी रिलैक्सेशन है, वो एबनॉर्मल हो जाए, कंडीशन इज कॉल्ड ऑफ एरिथमिया। अब रिदम जो है या तो वो एट्रिया से बिगड़ सकता है या वेंट्रिकल से, लेकिन एम आई का जो मेन मसला है, जो मायोकार्डियल इन्फॉक्शन है, ये तो मायोकार्डियम का मसला है। और थिकेस्ट मायोकार्डियम वेंट्रिकल में है कि एट्रिया में? वेंट्रिकल। तो आप लोग लिखे वेंट्रिकुलर एरिथमिया। पेशेंट को क्या हो सकता है? वेंट्रिकुलर एरिथमिया। और अगर वेंट्रिकुलर एरिथमिया हो जाए तो हार्ट की रिदम खराब हो गई, तो आया हार्ट उस हिसाब से पंप और रिलैक्स करेगा? नहीं करेगा। और ये बार बार क्वेश्चन में आता है कि हार्ट अटैक के बाद अचानक मरने की जो सबसे मेन वजह है वो वेंट्रिकुलर क्या है? एरिथमिया है। तो वेंट्रिकुलर एरिथमिया कैन कॉज डेथ ऑफ द पेशेंट। ये बार बार क्वेश्चन में आता है। दिस इज द मोस्ट कॉमन कॉज ऑफ डेथ आफ्टर एमआई। इसको कहते हैं पोस्ट एमआई एरिथमिया। इसको क्या कहते हैं? पोस्ट एमआई, आफ्टर मायोकार्डियल इंफार्क्शन लीडिंग कॉज ऑफ डेथ इज कॉल्ड ऑफ एरिथमिया। और अगर किसी ने ये भी याद रखना है कि एमआई के कितने वक्त के बाद एरिथमिया के चांसेस ज्यादा होते हैं, फर्स्ट 24 आवर के अंदर। मतलब अभी अचानक किसी को दिल का दौरा पड़ गया और कमिंग मॉर्निंग वो बंदा मर चुका है, तो विद इन 24 आवर आफ्टर द अटैक ऑफ एमआई द लीडिंग कॉज ऑफ डेथ इज वेंट्रिकुलर एरिथमिया। ठीक है, ये याद रखें। नेक्स्ट देखें, इसके बाद पेशेंट को एरिथमिया के साथ साथ वाल्व रप्चर हो सकता है। क्या हो सकता है? वाल्व रप्चर। मतलब कोई भी वाल्व, चाहे वो माइट्रल वाल्व हो, चाहे वो एओर्टिक वाल्व हो, वाल्व रप्चर के चांसेस ज्यादा होते हैं। अगर वाल्व रप्चर हो जाए तो फिर भी हार्ट के अंदर लॉट ऑफ प्रॉब्लम विल बी देयर, तो बंदा सर्वाइव नहीं कर सकता। ठीक है, कोडी टेंडेनी पेपिलरी मसल, ये नाम सुने कि नहीं, वो वीक हो जाते हैं, तो वो फिर न वाल्व को सही क्लोज करेंगे न ओपन करेंगे, तो उससे वाल्व रप्चर के चांसेस ज्यादा होते हैं। और आखिर में नेक्स्ट देखें, अनदर वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज कार्डियक टेम्पोनाट। क्या हो सकता है? कार्डियक टेम्पोनाट। जब हार्ट अंदर से डैमेज है तो वहां से फ्लूइड लीकेज के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं। और अगर हार्ट के इर्द गिर्द इतना फ्लूइड अकुमुलेट हो जाए कि वो हार्ट पे प्रेशर इफेक्ट डाले और हार्ट कोलैप्स हो जाए, तो उसको हम कार्डियक टेम्पोनाट कहते हैं। लेकिन एग्जाम में अगर आ जाए कि कब ये होता है, फर्स्ट एंड सेकंड वीक। इसका मतलब ये है फर्स्ट एंड, मैं यहाँ पे देख ये लिखे बिटवीन का मतलब ये है 7 डेज से लेके 14 डेज के दरमियान। द मोस्ट कॉमन एमआई कॉम्प्लिकेशन इज कार्डियक टेम्पोनाट। ये क्वेश्चन एक दफा इस तरह था कि एक पेशेंट है, उसको एमआई हुआ था 2 दफा। कितनी दफा? 2 दफा। मतलब एक पेशेंट है, उसको एमआई हुआ था 2018 में, फिर उसको दोबारा एमआई हुआ है 2021 में। पेशेंट को ट्रीटमेंट दी गई और हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होकर बंदा घर आया। अब उसका एमआई अटैक का 9th डे है या 10th डे है, वो वॉशरूम चला गया और वॉशरूम में गिर कर वो मर गया। तो 7 से लेकर 14 दिन के दरमियान सडन कॉज ऑफ डेथ आफ्टर एमआई, द रीजन विल बी कार्डियक टेम्पोनाट। ये जरूर याद रखें। और कार्डियक टेम्पोनाट के अंदर बेक्स ट्रायड होता है। क्या होता है? बेक्स ट्रायड। अगर एक्सिस स्पीड हार्ट को बाहर से कंप्रेस करे तो फिर 3 चीजें आएगी। नंबर 1 हाइपोटेंशन, मफल्ड हार्ट साउंड एंड रेज जीबीसी। क्लियर है? ये 3 चीजें हमने पढ़े थे कि नहीं? और अगर हो सके तो हम इस पेशेंट को इमीडिएट विद इन मिनट के अंदर उसको हॉस्पिटल पहुंचाए, तो उसको इमीडिएट पेरिकार्डियोसेंसिस करना चाहिए, क्योंकि ताकि हम जब तक उस एक्सिस स्पीड को बाहर ना निकाले, पेशेंट की जो प्रोग्नोसिस है वो बहुत वर्स्ट होती है। ठीक है, आखिर में लेके अनदर इज ड्रेसलर सिंड्रोम। क्या हो सकता है? ड्रेसलर सिंड्रोम। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट आता है, ड्रेसलर सिंड्रोम। व्हाट इज ड्रेसलर सिंड्रोम? ड्रेसलर सिंड्रोम के बारे में याद रखें, ये क्या है? ऑटो इम्यून मीडिएटेड पोस्ट एमआई। ये एमआई के बाद होगा कि नहीं? पोस्ट एमआई पेरिकार्डाइटिस। ये क्या है? पेरिकार्डाइटिस। अब देखिए बहुत आसान हो गया। ड्रेसलर सिंड्रोम इज नथिंग बट इट इज द इन्फ्लेमेशन ऑफ पेरिकार्डियम आफ्टर द एमआई अटैक। अब देखें, जिन लोगों को एमआई होता है, कुछ लोगों में एमआई के बाद अब हार्ट तो डैमेज है, उसके खिलाफ हमारी इम्यून सिस्टम ट्रिगर हो जाती है और वो क्या बनाती है? एंटीबॉडीज। और वही एंटीबॉडीज जाकर हार्ट की जो बाहर वाला लेयर है उसको डैमेज कर देती है। इन्फ्लेमेशन ऑफ पेरिकार्डियम इज कॉल्ड पेरिकार्डाइटिस। लेकिन अगर वो ऑटो इम्यून डिजीज की वजह से हो जाए,
आफ्टर एमआई, उसको हम क्या कहते हैं, ड्रेसलर सिंड्रोम। और पेरिकार्डाइटिस का हॉलमार्क है इसमें शार्प चेस्ट पेन होता है, जो बेंडिंग फॉरवर्ड से, जो लीनिंग फॉरवर्ड से बढ़ जाए और बेंडिंग फॉरवर्ड से क्या हो जाए, कम हो जाए। ये पेरिकार्डाइट, उसमें डिफ्यूज एसटी सेगमेंट एलिवेशन होता है। एक्चुअली ड्रेसलर सिंड्रोम इज पोस्ट एमआई पेरिकार्डाइटिस एंड दैट इज ऑटो इम्यून मेडिएटेड। लेकिन एग्जाम में आता है कि ड्रेसलर सिंड्रोम के चांसेस एमआई में कितने वीक के बाद होते हैं, 2 वीक के बाद, क्योंकि इम्यून सिस्टम का ट्रिगर होना, एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करके पेरिकार्डियम को डैमेज करना, इट विल टेक टाइम। तो अगर एग्जाम में आ जाए कि एक पेशेंट है उसको एमआई हुआ था और एमआई के बाद तीसरे हफ्ते में या चौथे हफ्ते में उसको शार्प चेस्ट पेन हो गया, तो आप लोगों के ख्याल में आना चाहिए कि इम्यून सिस्टम ने एंटीबॉडी क्रिएट करके जाकर किस क्या कराए हैं, पेरिकार्डाइटिस, व्हिच विल बी नोन एज ड्रेसलर सिंड्रोम। तो मैं 3 चीजें आखिर में रिपीट कर दूं, इन देयर विल बी वन क्वेश्चन मार्क। The most common cause of death after MI within first 24 hours, that is ventricular arrhythmia. Number 1 point. Number 2, the most common complication of MI between first and second week, that is cardiac tamponade. And the most common complication of MI after 2 weeks, that is Dressler syndrome. बस इतना भी याद रखोगे, everybody will appreciate you. Clear है? बस इससे ज्यादा आप लोगों ने जाना नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन ही यही आते हैं। आखिर में एक और पॉइंट आप लोगों को बताता चलूं एमआई के बारे में। देखें कि इसमें टाइम क्या है, ओके, देखें इसमें एक चीज आप लोग और नोट करें कि ड्रेसलर सिंड्रोम से ये तो हो गया। अब इनसे क्यों लिखे, which type necrosis, what is necrosis, cell death is seen in MI। अब ये क्वेश्चन जरूर आता है कि मायोकार्डियल इंफार्क्शन की वजह से अगर बंदा मर जाए और उसकी हम हार्ट से ऑटोप्सी ले लें, क्या ले लें, ऑटोप्सी, उसमें सेल डेथ हमें नजर आएगी कि नहीं। मायोकार्डियल इंफार्क्शन, इंफार्क्शन मीन नेक्रोसिस, कौन सी टाइप की नेक्रोसिस हमें हार्ट में मिलती है। अब आप लोगों ने सबसे पहले, एनीवन इन द क्लास नो व्हाट आर द टाइप्स ऑफ नेक्रोसिस, रेज योर हैंड। शाबाश, किसी को अगर नेक्रोसिस के टाइप्स आते हो, रेज योर हैंड। नेक्रोसिस तो हर एक को पता है कि सेल डेथ को कहते हैं, लेकिन सेल डेथ की भी कई अकसाम है, समझ गए कि नहीं। नहीं, कार्डियक मार्कर तो प्रोटीन है, ठीक है ना। हाँ, गैंग्रीन इज अ टाइप ऑफ सेल डेथ। हाँ जी, हाँ। नेक्रोसिस का एक टाइप होता है कोआगुलेटिव नेक्रोसिस, कोआगुलेटिव नेक्रोसिस। नेक्स्ट, हाँ, एक्सीडेंट, फेब्रिनॉइड नेक्रोसिस। कौन सा होता है, फेब्रिनॉइड नेक्रोसिस। जिसको नहीं पता था आपका गूगल सर्च करे ना, नहीं बताया ना, शाबाश। फेब्रिनॉइड ने आप लोग बताएंगे, गूगल सर्च करके बताएंगे तो नहीं भूलोगे। फेब्रिनॉइड नेक्रोसिस, कैशियस नेक्रोसिस, कौन सा, एक्सीलेंट, कैशियस नेक्रोसिस। नेक्स्ट, शाबाश, एक्सीलेंट, लिक्विफैक्टिव नेक्रोसिस, लिक्विफैक्टिव नेक्रोसिस, ठीक है। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट, एक्सीलेंट, फैट नेक्रोसिस। एक क्या होता है, फैट नेक्रोसिस। ऐसा एग्जाम नहीं होता, इवन एफसीसीएस या फ्लैग यूएस असेंबली में जाके इन नेक्रोसिस से क्वेश्चन नहीं आते, ये सारे के सारे स्टूडेंट। अब ये नेक्रोसिस हमने आगे पढ़ने हैं, इसके टाइप्स वगैरह, ठीक है। लेकिन अगर एग्जाम में आ जाए कि नेक्रोसिस मीन जनरल टर्म सेल डेथ, लेकिन जब उस सेल को हम माइक्रोस्कोप में देखें तो हर सेल डेथ की जो शेप है वो एक जैसा नहीं होती, मतलब मुख्तलिफ आर्गन के अंदर मुख्तलिफ किस्म की नेक्रोसिस होती है। हमारी बॉडी की जो सॉलिड आर्गन है, कौन से आर्गन है, सॉलिड, वो 3 याद रखें। अब इस तरह लंग्स है तो लंग्स के अंदर चेंजेस आती है कि नहीं, लंग्स इज अ स्पॉन्जी आर्गन, ये क्या है, स्पॉन्जी, ये सॉलिड नहीं है। लेकिन हार्ट क्या है, ये सॉलिड आर्गन है, हार्ट क्या है, सॉलिड है। अब जिस तरह आप हार्ट को एक लिमिट में हार्ट का काम कम करना है, ये हार्ड है, लेकिन लंग्स जो है वो स्पॉन्ज है, ठीक है। लीवर क्या है, सॉलिड आर्गन है। किडनी क्या है, सॉलिड आर्गन। हार्ट, लीवर और किडनी, ये 3 जगह ऐसे हैं जिसको क्या कहते हैं, सॉलिड आर्गन। और इसके अंदर जब भी नेक्रोसिस आ जाए, दैट शुड बी कोआगुलेटिव नेक्रोसिस, वो क्या होगा, कोआगुलेटिव। ये मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा अलग क्लास में, लेकिन प्लीज रिमेंबर फॉर अप टू नाउ a solid organ will lead to which necrosis, तो कोआगुलेटिव नेक्रोसिस, जिसके अंदर हार्ट भी है, जिसके अंदर किडनी है और लीवर है। अब देखिए ब्रेन के अंदर अगर नेक्रोसिस हो जाए, जिसके अंदर, ब्रेन के अंदर, तो ब्रेन कंटेन CSF, ये तो पता है कि नहीं, सेरेब्रोस्पाइनल
अंदर नेक्रोसिस का मतलब कि जो सेल डेथ हुआ है वो CSF के साथ मिक्स होगा क्या नहीं, तो CSF सॉलिड है कि लिक्विड है, तो ब्रेन के अंदर नेक्रोसिस को लिक्विफैक्टिव नेक्रोसिस कहते हैं। क्या कहते हैं? लिक्विफैक्टिव। तो एक अगर किसी ने MCQ याद रखना है कि ब्रेन के अंदर नेक्रोसिस आ जाए बिकॉज ऑफ CSF दैट शुड बी कंसीडर्ड एज अ लिक्विफैक्टिव नेक्रोसिस। अब इधर देखें एक और पॉइंट याद रखें, अगर मैं कहता हूँ ये सेल डेथ है, इधर देखें, और ये भी एक सेल डेथ है, यार इस सेल डेथ और इसमें क्या फर्क है? ये जो सेल, ये पहला है नॉर्मल सेल, ये नॉर्मल सेल है, अब ये सेल डाई हो के इस तरह बन गया है और ये डेथ हो के इस तरह बन गया है। अगर ये सेल डेथ हो जाए और ये बन जाए तो इसकी जो मेम्ब्रेन है वो सेल हमारे पास एक नॉर्मल है कि नहीं? ऐसा सेल डेथ जो अंदर से DNA उसकी खत्म हो चुकी हो लेकिन बाहर से, अंदर से खोखला है लेकिन बाहर से सेल मॉर्फोलॉजी इंटैक्ट है। क्या है? ये बात समझ रहे कि नहीं? सेल जो शेप है मॉर्फोलॉजी नॉर्मल है कि एबनॉर्मल, और ये क्या है? एबनॉर्मल। इसका मतलब ये सेल कहीं फ्लूइड के साथ मिला है और इसने सेल मॉर्फोलॉजी को बिगाड़ा है। तो ऐसा सेल नेक्रोसिस जिसमें सेल मॉर्फोलॉजी ऑलरेडी बिगड़ चुकी हो तो वो लिक्विफैक्टिव है। लेकिन ऐसा सेल नेक्रोसिस जिसमें अगर की सेल अंदर से खत्म है लेकिन बाहर से सेल नॉर्मल मॉर्फोलॉजी में दिख रहा है तो क्या है? कोआगुलेटिव है। तो कोआगुलेटिव नेक्रोसिस इज अ नेक्रोसिस वेयर द सेल अंडर माइक्रोस्कोप सेल लुक लाइक विद नॉर्मल मॉर्फोलॉजी। क्लियर है? अब इधर देखिए, एक इसमें ये तो हार्ट के अंदर होगा, किडनी के अंदर होगा और लीवर के अंदर होगा। अब यहाँ पे एक पॉइंट याद रखें, मैं कहता हूँ जनाब एक पेशेंट है, उसकी एक डिजीज है और वो लंग्स की है। कहाँ की है? लंग्स। उसमें हमने नेक्रोसिस ठीक किया है एक्सरे के ऊपर। किसके ऊपर? एक्सरे। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात आने वाला है। ऐसा नेक्रोसिस डिजीज के अंदर जिसमें कुछ सेल की ऐसी डेथ हो चुकी हो इसमें सेल की जो मॉर्फोलॉजी है वो क्या हो? इंटैक्ट। और सेम डिजीज में कुछ सेल की ऐसी डेथ हो चुकी हो जिसमें उसकी मॉर्फोलॉजी क्या हो चुकी हो? खराब। तो ये एक डिजीज है जिसमें कितनी किस्म की नेक्रोस होती है? दो। कौन कौन सी? कोआगुलेटिव एंड लिक्विफैक्टिव। ऐसा नेक्रोसिस जो फर्दर कितने नेक्रोस से बन जाए? दो से, उसको केशियस नेक्रोस कहते हैं। केशियस का पहला वर्ड ये है कंबाइंड नेक्रोसिस। इसका मतलब ये है कि केशियस वो नेक्रोसिस है जिसमें कुछ सेल कोआगुलेटिव नेक्रोस के होंगे और कुछ सेल लिक्विफैक्टिव के। और इसका क्लासिकल एग्जांपल है लंग्स के अंदर ट्यूबरकुलोसिस। क्या? टीबी। तो अगर एग्जाम में आ जाए कि टीबी पेशेंट में लंग्स के अंदर चेस्ट एक्सरे में कौन सी नेक्रोसिस आएगी? आंसर इज केशियस। और केशियस नेक्रोसिस इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ कोआगुलेटिव एंड लिक्विफैक्टिव। क्लियर है? फेब्रिनॉइड नेक्रोसिस याद रखें MCQs के अंदर हाइपरटेंशन। किसके अंदर? हाइपरटेंशन। मैं आप लोगों को एक बात बताने लगा हूँ विच इज वेरी वेरी हेल्पफुल एंड आई लर्न फ्रॉम मतलब मेनी टीचर्स एंड दैट वर्क ऑल द टाइम। ठीक है, हर जगह पे ये काम करती है ये पॉइंट, तो आप लोग भी सुन रहे हैं। ऐसी पैथोलॉजी जो वेसल को डैमेज करें, किसको डैमेज करें? ब्लड वेसल्स को, वो फेब्रिनॉइड नेक्रोसिस कराएगी। क्या कराएगी? फेब्रिनॉइड। क्योंकि ब्लड वेसल कंटेन फेब्रिन, इसके अंदर क्या है? फेब्रिन है। तो इसका मतलब एनी पैथोलॉजी which will damage the blood vessel they can cause of fibrinoid necrosis। इधर देखिए, अगर ये ब्लड वेसल है तो ब्लड वेसल के अंदर क्या फ्लो कर रही है? ब्लड फ्लो कर रही है। तो अगर ब्लड की प्रेशर बढ़ जाए तो सबसे पहले इस वाल पे लगेगी कि नहीं? तो अनकंट्रोल्ड हाइपरटेंशन डैमेज द ब्लड वेसल एंड दैट विल लीड टू व्हिच नेक्रोसिस? fibrinoid necrosis। क्लियर है? another very important clue that you people should know is called vasculitis। क्या? vasculitis, inflammation of blood vessel। so any damage to the vessel can cause fibrinoid necrosis। या तो हाइपरटेंशन वेसल को डैमेज करे या वेसल खुद डैमेज हो चुकी हो, दोनों कंडीशन में कौन सा नेक्रोस होगा? फेब्रिनॉइड नेक्रोस होगा। क्लियर है कि नहीं? नेक्स्ट पॉइंट फैट नेक्रोस में लेके फीमेल के अंदर मोस्ट कॉमन एग्जाम क्वेश्चन इज ब्रेस्ट नेक्रोसिस। क्या है? ब्रेस्ट नेक्रोसिस या ब्रेस्ट ट्रोमा। अगर फीमेल में ब्रेस्ट ट्रोमा हो जाए और इसके बाद ब्रेस्ट के अंदर एक लंप बन जाए और वहां से सेल की क्या हो जाए? डेथ। इसलिए फीमेल के अंदर जो ब्रेस्ट है इट इज 80% मेड अप ऑफ फैट। ये किससे बनी है? फैट से। तो याद रखें कि ब्रेस्ट ट्रोमा के बाद द मोस्ट कॉमन नेक्रोसिस इज कॉल्ड फैट नेक्रोसिस। ठीक है? और नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, लॉन्ग बोन फ्रैक्चर। व्हिच वन? लॉन्ग बोन फ्रैक्चर। क्योंकि लॉन्ग बोन के अंदर मेडुलरी कैविटी में फैट्स होती है। तो अगर टीबिया फ्रैक्चर हो जाए, फीमर फ्रैक्चर हो जाए, रेडियस फ्रैक्चर हो जाए, ह्यूमरस फ्रैक्चर हो जाए, एनी लॉन्ग बोन फ्रैक्चर के बाद द टाइप ऑफ नेक्रोसिस कॉल्ड फैट नेक्रोसिस। या तो लॉन्ग बोन फ्रैक्चर एग्जाम में आएगा या ब्रेस्ट ट्रोमा की क्वेश्चन आएगी, उसमें जब भी नेक्रोसिस का वर्ड आ जाए आंसर विल बी फैट नेक्रोसिस। तो ये आप लोग अपनी पॉकेट में 8 से ले ले 2 MCQs एनीवेयर इन द वर्ल्ड इन
एग्जाम 2 एमसीक्यू से आते हैं कि किस कंडीशन के अंदर कौन सा नेक्रोसिस होता है। तो नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट एमआई की जो नेक्रोसिस है दैट इज कॉल्ड कोआगुलेटिव नेक्रोसिस। क्लियर है? दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट टू रिमेंबर। एमआई पेशेंट अगर मर जाए पहले कितने घंटे के अंदर अंदर 24, तो उसका काज तो वेंट्रिकुलर एरिथमिया है। फिर अगर आप उसकी हार्ट से बायोप्सी ले लें, ऑटोप्सी ले लें और उसमें देखें 24 घंटे के अंदर द प्रीडोमिनेंट सेल दैट वी सी दैट इज न्यूट्रोफिल, वो क्या होंगे? न्यूट्रोफिल। तो पहले 24 घंटे के अंदर द प्रीडोमिनेंट सेल इन एमआई पेशेंट इज न्यूट्रोफिल। लेकिन 24 घंटे के बाद दूसरे दिन से ऑनवर्ड जितना भी टाइम चलेगा दैट शुड बी मैक्रोफेजेस। क्या है? मैक्रोफेजेस एंड लिम्फोसाइट। एमसीक्यू याद रखिए। एमआई में पहले 24 घंटे के अंदर जो हार्ट के अंदर सेल नंबर बढ़ेगी वो क्या है? न्यूट्रोफिल, क्योंकि फर्स्ट लाइन डिफेंस कौन देगी? न्यूट्रोफिल। और 24 घंटे के बाद अगर न्यूट्रोफिल से काम ना हो जाए तो फिर फर्दर मैक्रोफेजेस और क्या आएगी? लिम्फोसाइट आएगी। क्लियर है? तो लिम्फोसाइट मैक्रोफेजेस शोज क्रोनिक प्रॉब्लम और न्यूट्रोफिल शोज एक्यूट प्रॉब्लम। अगर एमआई रिसेंट हुई है तो एक्यूट कंडीशन में 24 घंटे के अंदर क्या बढ़ेगी? न्यूट्रोफिल बढ़ेगी। लेकिन अगर इस पे 2 दिन 3 दिन गुजर जाए तो फिर लिम्फोसाइट और मैक्रोफेजेस बढ़ेगी। ये बात समझ गए क्या नहीं? एक्चुअली ये मेरे ख्याल में ये सब आज के लेक्चर का सबसे बेस्ट पार्ट है, यानी प्रोसेस। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इंशाल्लाह ये हम आगे भी डिस्कस करेंगे। अब वो रह गई है ट्रीटमेंट ऑफ एमआई, वो हम फार्माकोलॉजी पार्ट में पढ़ेंगे कि हम जब एमआई पेशेंट आ जाए तो उसको ट्रीट क्या करेंगे। मैं लिखना नहीं है क्योंकि इसकी ट्रीटमेंट हम एक कंप्लीट सेट पढ़ेंगे ताकि आप लोग के पास अप्रोच आ जाए। आपके पास स्टेचर पे पेशेंट पड़ा है एमआई, हाउ यू विल अप्रोच टू द पेशेंट एंड हाउ यू डील द पेशेंट, वो हम अलग पढ़ेंगे। लेकिन सिर्फ मैं आप लोगों को आसानी के लिए देखे, कुछ लोग इसको लेते हैं मोना। किसके नाम से? मोना। कहते हैं कि जब एमआई पेशेंट आ जाए वी शुड थिंक अबाउट मोना। मोना के अंदर फर्स्ट एम इज मॉर्फिन। हम क्या देंगे? मॉर्फिन, विच इज द बेस्ट एनर्जेटिक फॉर चेस्ट पेन। एमआई पेशेंट को चेस्ट पेन है कि नहीं, उस चेस्ट पेन को कम करने के लिए हम कौन सा ड्रग देंगे? मॉर्फिन देंगे। फिर पेशेंट इज इन द स्टेट ऑफ स्ट्रेस, उसको डिस्निया है तो हम ओ फॉर ऑक्सीजन सप्लीमेंट, बाहर से क्या देंगे? ऑक्सीजन देंगे। फिर टंग के नीचे नाइट्रेट रखते हैं, एनजी सेट, कल बताया था कि नहीं? तो सब लिंगुअल नाइट्रेट, वेरी गुड।